रहा तारक, बहुत हंस रहा है यार। गांड फटेगी, रुको ना, आराम से छोटी छोटी पे आराम से जोड़ लो, फटेगी क्या? पकड़ पकड़ के मतलब हाथ तो उनका बोरी पकड़े हुए। तो 1 घंटा मेरी आदत है। वही इनकी आदत पड़ गई, मेरी भाई खाते रहने की आदत पड़ गई। 25 जोड़ों में 1 जोड़ जोड़ते हो, 25 बार में 1 जोड़ जोड़ते हो। कौन? रणी भाई। राकेश भाई 5 बार में जोड़ लेते। ऐसा क्यों? तारा भाई तुम कितनी बार में जोड़ लेते हो? ऐसा लगने से पहले जुड़ जाता है। अच्छा, मेरे को मशीन भी नहीं चाहिए था, 5 रुपये का फेसबुक लिया था, उससे चिपका देता हूँ। तुम 2 जॉइंट मारोगे तो तुम 1000 जॉइंट मार दूँ भाई। पावर भाई -5 ज़्यादा नहीं है भाई, 0 वाला नोट चल रहा है सही दिखाता है। पावर डाउन होगा जाएंगे ना। खड़ी कर दो। ऑरेंज में जाएगी, हरी में आएगी। ऑरेंज में ट्रांसफर हो जाएगा नोट, ठीक है। का पैकेट मार लिया ना? कहा तो था, भेजा नहीं यार। ये भी नहीं है यार, खत्म है। जेसी में निकल रही है 3 जेसी में निकलेगी ना? जेसी में निकलेगी 5 निकलेंगे, हर जेसी में 5 3 पहले आते तो बिल्कुल ले आता हूँ यार इसको ना। मैं क्या करूँगा? काम करेगा हमारे साथ। दोबारा तीखे खाने है ये भी। अगले दिन दिखाई देगा, गायब हो जाएगा वहाँ से। अच्छा, कई बार लैटरिन करके आ रहा हूँ, ऐसा भी आ रहा हूँ मैं। आऊँगा ही नहीं है। सीधे गदर पर गायब। कहाँ है? तो आया ही नहीं यार। बिलासपुर भाग गया। बिलासपुर रहता है, वहाँ से उधर पकड़ लेगा। क्या नाम उसका? बिट्टू। बिट्टू बराबर में घर है मेरा। बिट्टू पकड़ लेगा उधर वहाँ से। बिट्टू भाई खुद नहीं आने चाहते यहाँ पे। कहाँ तक टेंशन लूँ यार मैं भी। बिट्टू यही बात कहते हैं। रूल है, साफ करना पड़ेगा। देखिए, जिंदा कोई है ही नहीं। रोज रात को कोई फ्रिज पे लग जाता है, कोई बर्फ पे लग जाता है। बिलासपुर कौन से मोहल्ले में रहता है? डैम कॉलोनी। मुझे देखा था ना बिलासपुर। तुम्हें नहीं देखा इधर। बिट्टू से पता कर लो, बिट्टू बताएगा। नहीं, रात को कोई फ्रिज में घुस जाता है, कोई बर्फ की सिल्लियों के नीचे लग जाता है। चला नहीं रहा भाई। कोई एसी पे जाता है। कल रात को कैसी घंट फटी मिर्च लेने पे घाटा। ये बड़े मच्छर थे भाई साहब। बहुत मजे लेना। आए तो रुकूंगा ही नहीं मैं, कुछ भी हो जाए। मेरे को बोल रहा है, मैंने तो बोल दिया 1 तक से मैं रुकूंगा, इसलिए ये लोग बहुत चिल्ला। मैं तो कल यहाँ से गया, बाइक ही उठा चला गया। इनको आराम की नींद आई हुई बिल्कुल। तो आराम से जाके नहाया, तो खाना बन चुका, खाया और आराम से लेट के टीवी देख रहा था। यहाँ तो 11 बजे खरबूजे पहुँच रहे खाने के लिए। टीवी देखते देखते रूम पार्टनर करे सिगरेट जला। मैंने कहा 2 पप दे, 2 पप सिगरेट से हो गया मैं। और सुबह आपको ले आ रहा हूँ तो 5 बजे। तुम्हारी खुद तो ये तो पूरी रात ही खुली हुई थी यार। तुम वीडियो बना रहे हो क्या? अच्छा, ये वीडियो बना रहे हैं। इसको डालूंगा यूट्यूब पे। रात को बनाना आराम से सवेरे में। रात को क्या कर रही है यार?